अब पढ़ाई भी करना है तो सब गेमिंग सिस्टम खरीद रहा है, और वो भी नॉर्मल कंप्यूटर नहीं, हेवी। इसी का देख लो ना। और हाँ, अगर मेरा शॉप टूर देखना है तो इस वीडियो में जल्दी कमेंट करो। जिस दिन 100 कमेंट हो जाएगा अपना शॉप टूर का वीडियो डाल देंगे। अब जान लो इसमें हम यूज क्या किया है। प्रोसेसर Ryzen 5 5600G, रैम 8GB और 500GB SSD, मदरबोर्ड B450MK और पावर सप्लाई 550 वाट। और हाँ, एक ग्राफिक्स कार्ड भी यूज किया RX 570। फटाफट से मदरबोर्ड में प्रोसेसर, रैम, SSD और फैन लगा दिए। अब बोर्ड को कैबिनेट में फटाक से असेंबल कर दिए। मेन तो RX 570 ग्राफिक्स कार्ड है, इसीलिए इसको भी ऐड कर दिए। कैबिनेट का लुक कैसा लगा कमेंट में बताओ, और शॉप टूर देखना है तो जल्दी से 100 कमेंट कर दो। तो बस ऑपरेटिंग सिस्टम डाल के कंप्यूटर रेडी। इसमें मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस पूरा सेटअप है। और प्राइस जानना है तो इस वेबसाइट चले जाना। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।